बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वसीम अकरम और आप देख रहे हैं हादी बाइक रिपेयरिंग। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि CD70 बाइक का चैन गरारी सेट कैसे तब्दील किया जाता है और इसके लिए कौन कौन से टूल्स इस्तेमाल होते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में मुकम्मल तफसील से बताऊंगा, तो आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है बगैर स्किप किए। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के बटन को ज़रूर दबाएं और हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, सर्विस गन में थिनर का इस्तेमाल किया गया है और थिनर के इस्तेमाल पर मैंने एक लैदा से वीडियो बनाई है कार्बोरेटर की सफाई वाली। तो दोस्तों, इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और आई बटन में भी दूंगा, और वीडियो को देखें और इससे फ़ायदा उठाएं।